विंटर्स का टाइम है और आपकी बाइक कोल्ड स्टार्ट करने में काफी नॉकिंग साउंड कर रही है, तो ये वीडियो आप भी के लिए वीडियो पूरा देखना। ऐसे सिचुएशन में आप अपनी बाइक सीधा किसी पढ़े लिखे मैकेनिक के पास ले जाते हो और वो आपको एक ही सलाह देता है कि आपकी बाइक के टायर्स काफी ढीले हो चुके हैं, तो उसे आप टाइट करवा लो, तो आपकी जो साउंड है वो खत्म हो जाएगी। बट गलती से भी ये काम आप विंटर्स में मत करवाना। विंटर्स में अगर आप अपने बाइक के टायर टाइट करवाओगे तो मॉर्निंग में कोल्ड स्टार्ट करने में आपकी बाइक में काफ़ी प्रॉब्लम आएगी। आपकी बाइक की आधी बैटरी खत्म हो जाएगी, पर आपकी बाइक जो है वो स्टार्ट नहीं होगी। अगर स्टार्ट होगी भी तो काफ़ी लॉन्ग स्टार्ट करने के बाद स्टार्ट होगी। तो मेरे तो आपको ये एडवाइस रहेगी कि सर्दियों में अपने बाइक के टैबलेट्स को बिल्कुल मत छिड़वाना। गर्मियों का वेट करो, गर्मियों में जो आपकी टैबलेट्स की एडजस्टमेंट होती है वो ढंग से हो जाती है, बट सर्दियों में नहीं हो पाती। कोल्ड स्टार्ट में काफ़ी प्रॉब्लम होगी। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना।